Now, portfolio expected return. What is portfolio expected return? The expected return of a portfolio is the sum of all assets expected return weighted by their corresponding proportion. It is the same. जो हम लोगों ने mean निकाला था पहले, second reading में जो हमने mean निकाला था, it is the same thing. बस यहाँ पर क्या है, पोर्टफोलियो में जितने भी एसेट्स हैं हमारे पास, एक पोर्टफोलियो है हमारे पास 4 एसेट्स का, तो वो चारों एसेट्स का हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न दैट इज मीन निकालना है, और उसको वेट किससे करेंगे, करस्पॉन्डिंग प्रपोर्शन से, कितना प्रपोर्शन है उसका. ओके, तो दिस इज वेटेड एवरेज मीन, राइट? लाइक इन सिंपल वर्ड आई से दिस इज वेटेड एवरेज mean. So the formula is expected return on portfolio is equals to weight of asset 1 into expected return on asset 1 plus weight on return 2 into expected return on asset 2. Okay, and this is how we can take it till n number of assets. So this is the formula for portfolio expected return. Now, how we can find the weight of that particular asset? Okay, now weight is equal to market value of investment in asset I divided by market value of whole portfolio. Okay, पूरे market value, portfolio के पूरे market value को हम लोग denominator में रखेंगे और numerator में हम market value of investment in that particular asset. ठीक है, सपोज मेरा पूरा पोर्टफोलियो 1 लाख का है. ठीक है, मैंने फर्स्ट शेयर सपोज टाटा का खरीदा है, मेरे पास एक एसेट है टाटा के शेयर्स का. ठीक है, और टाटा का कोई भी शेयर है मान लो, और उसमें मैंने उसकी अभी वैल्यू 10,000 है. ठीक है, तो मेरा फर्स्ट एसेट जो टाटा के शेयर्स है उसका वेटेज कितना हो जाएगा, 10,000 डिवाइडेड बाय 1 लाख, दैट इज 0.1. ओके, सो दिस इज हाउ वी कैलकुलेट पोर्टफोलियो एक्सपेक्टेड रिटर्न. नाउ लेट्स टेक वन एग्जाम्पल. सपोज वी हैव 30% ऑफ आवर मनी. Suppose we have a portfolio worth 1 lakh again. उसमें से 30% invested है shares में, जो हमें expected return दे सकता है 50% का weightage और expected return. Okay, 40% जो हमारा investment है वो T-bills में है, जो कि हमें अप्रॉक्स 6% का एक्सपेक्टेड रिटर्न दे सकता है. 20% हमारा रियल इस्टेट में है. ओके, जो अप्रॉक्स हमें सपोज 8% का रिटर्न दे रहा है, और 10% हमारा गोल्ड में है, जो हमें अप्रॉक्स 9% का रिटर्न दे रहा है. ठीक है, अब इस पूरे पोर्टफोलियो का मुझे एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है कि यार इस पूरे पोर्टफोलियो में मैं कितना रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकती हूँ एज अ होल. ठीक है, सो लेट्स कैलकुलेट. 0.3, ठीक है, वेट ऑफ शेयर्स एसेट वन, हमारी शेयर एसेट वन का हमारा वेटेज कितना है 30%, दैट इज 0.3 मल्टीप्लाई बाय 0.15 प्लस 0.4
इंटू मल्टीप्लाई बाय 0.06 प्लस 0.2 इंटू 0.08 प्लस 0.1 इंटू 0.09। लेट्स कैलकुलेट। पॉइंट थ्री इंटू 0.15 ब्रैकेट क्लोज प्लस ब्रैकेट ओपन 0.4 इंटू 0.06 ब्रैकेट क्लोज प्लस ब्रैकेट ओपन 0.2 इंटू 0.08 ब्रैकेट क्लोज प्लस ब्रैकेट ओपन 0.1 इंटू 0.09 ब्रैकेट क्लोज प्लस। सो द आंसर इज 0.094, दैट इज 9.4%। दिस इज द एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ आर पोर्टफोलियो। ओके, नाउ कोवेरियंस। दिस इज ऑल्सो द सेम थिंग दैट वी डिस्कस्ड इन रीडिंग टू, बट सिंस इट इज हियर इन द प्रोबेबिलिटी ऑल्सो, लाइक देयर इज अ लिटिल डिफरेंस, बट या लेट्स सी। Covariance is the expected value of the product of the deviations of two variables from their respective expected value by deviation of variables from their expected value. So covariance mein kya pata chalta hai, that how two assets are moving, whether they are moving together in the same direction, whether one is moving down or one is moving up in the opposite direction, or whether the first is moving up or second is moving down, right? So it just tells us about how two assets are moving, how two assets move together, right? So the formula for covariance for suppose x and y, two variables, are expected value of xi minus x bar, yi minus y bar. This is the formula for covariance. Okay, and how we calculate sample covariance? So to find this expected, we simply put summation xi minus x bar yi minus y bar divided by n minus 1. Why this n minus 1? Because we already have mean calculated, and we have only n minus 1 degree of freedom left. So that's why we do n minus 1, and this increases the statistical property of our answer. So that jo covariance aaya hai, wo ek better estimator ho. Okay. Now, the properties of covariance. Covariance of a random variable from itself is its variance. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर आप x वाले वेरिएबल का अगर x से ही कोवेरियंस निकालोगे, सॉरी अगर आप x वेरिएबल का x से ही कोवेरियंस निकालोगे, सो ये क्या हो जाएगा, x माइनस x बार का स्क्वायर n माइनस 1, दैट इज द वेरियंस, राइट? सो कोवेरियंस ऑफ अ रैंडम वेरिएबल फ्रॉम इटसेल्फ इज अ वेरियंस. Okay, is from range is from negative infinity to positive infinity. Covariance का range होता है वो negative infinity से positive infinity का होता है. Okay, इसके बीच में कुछ भी आंसर आ सकता है covariance का. A positive covariance indicate that if one random variable is above the mean, then the other random variable tends to be above its mean as well.
फॉर एग्जाम्पल अगर x एंड y का हम कोवेरियंस निकाल रहे हैं और x जो है वेरिएबल वो अपने मीन से बड़ा है, देन हम बोल सकते हैं कि जो y भी है y भी अपने मीन से बड़ा ही होगा. ओके, इट विल ऑल्सो लाई अबव इट्स मीन. अब पॉजिटिव इफ x एंड y दोनों क्या है, पॉजिटिव कोवेरियंस है इनका, x एंड y का अगर पॉजिटिव कोवेरियंस है तभी ये कंडीशन होगी. अगर x एंड y का कोवेरियंस नेगेटिव है दैट इंडिकेट्स दैट इफ वन रैंडम वेरिएबल इज बिलो द मीन देन द अदर रैंडम वेरिएबल टेंड्स टू बी बिलो द मीन. ओके, मतलब दोनों वेरिएबल्स जो है वो अपने अपने मीन से बिलो लाए करेंगे इफ दे हैव नेगेटिव कोवेरियंस. ओके, सो दीज आर द फोर प्रॉपर्टीज ऑफ कोवेरियंस. नेक्स्ट इज कोवेरियंस मैट्रिक्स, हाउ वी कैन ईजीली रिप्रेजेंट और विजुअलाइज द कोवेरियंसेस ऑफ डिफरेंट वेरिएबल्स. ओके, सो लेट्स सी. नाउ वी नो दैट कोवेरियंस का सेम वेरिएबल्स है, एक्स ए के कोवेरियंस का, सॉरी ए वेरिएबल का, अगर ए वेरिएबल से को वेरियंस निकालेंगे सो इट विल बी अ वेरियंस ऑफ ए. ठीक है, ए और बी का को वेरियंस विल बी लाइक को वेरियंस ऑफ ए बी, बी बी का इट विल बी वेरियंस एंड बी ए का इट विल बी को वेरियंस बी ए. ओके, सो दिस इज हाउ वी रिप्रेजेंट द को वेरियंस इन मैट्रिक्स फॉर्म. दिस इज फॉर टू एसेट्स ए एंड बी. नाउ सपोज देयर आर थ्री एसेट्स ए बी सी, so this is how the matrix will be forming. A का A से variance होगा, similarly B और B का covariance भी variance of B होगा और C का covariance भी variance होगा. so ये जो diagonal line बनता है ये हमेशा variance में बनता है. now B और A का it's C और B, A का C और B, and this is how the matrix is formed for covariance of three assets. Now, portfolio variance. Portfolio variance क्या होता है? पूरे portfolio variance क्या बताता है? Deviation from its mean. ठीक है, center से कितना deviation है और in simple words risk कितना है. ठीक है, तो हमने variance देखा था, individual assets का variance देखा था. Now यहाँ पर हमें क्या करना है? Portfolio का variance जानना है, पूरे पोर्टफोलियो एज अ होल में कितना रिस्क है, कितना डेविएशन हो सकता है, दैट वी हैव टू फाइंड थ्रू पोर्टफोलियो वेरियंस. ओके, एंड वॉट इज द फॉर्मूला फॉर पोर्टफोलियो वेरियंस? सो फॉर्मूला इज वेरियंस ऑफ पोर्टफोलियो इज इक्वल्स टू समेशन. Suppose there are two assets, ठीक है, अभी हम लोग suppose कर रहे हैं कि एक portfolio में दो assets हैं, तो n से लेके i जो होगा first assets रहेगा, first asset रहेगा और एक दूसरा asset रहेगा. ठीक है, तो weight of one, weight of two, ठीक है, and covariance of asset one and asset two. ठीक है, सो दिस इज द फॉर्मूला फॉर वेरियंस. एंड अब अगर हम इसको एक्सपैंड करते हैं सो इट विल बी लाइक वेट ऑफ फर्स्ट एसेट का स्क्वायर इनटू वेरियंस ऑफ एसेट वन. ठीक है, वेरियंस इज ऑलरेडी इन द स्क्वायर फॉर्म, सो दिस इज ओनली वेरियंस ऑफ एसेट वन प्लस वेट ऑफ एसेट टू वेरियंस ऑफ एसेट टू प्लस टू वेट ऑफ एसेट वन वेट ऑफ एसेट टू इंटू कोवेरियंस ऑफ एसेट वन एसेट टू. दिस इज हाउ वी एक्सपैंड एंड दिस इज द फॉर्मूला टू फाइंड द वेरियंस ऑफ द पोर्टफोलियो व्हेन देयर आर टू एसेट्स. ओके, सिमिलरली इफ देयर आर थ्री एसेट्स, for three assets variance of portfolio will be like ये तो same रहेगा
like weight of first asset ka square variance of first asset plus weight of second asset ka square plus variance of second asset and ek aur third asset bhi add ho raha hai, to variance of third asset ka square into variance of weight of third asset sorry into variance of third asset plus similarly just we did it for first and second asset like 2 weight 1 weight 2 and covariance of 1 and 2 right fit hoga plus 2 ab weight of second and weight of third asset then covariance of this just ka bhi weight lenge un dono ka ek covariance rahega second or third asset ka plus 2 अब थर्ड और फर्स्ट एसेट का वेट होगा एंड कोवेरियंस ऑफ एसेट थ्री एंड एसेट वन सो दिस इज द फॉर्मूला फॉर सॉरी दिस इज द फॉर्मूला टू फाइंड वेरियंस ऑफ पोर्टफोलियो व्हेन देयर आर थ्री एसेट्स कोरिलेशन सो दीज आर ऑल द सेम थिंग जस्ट इन टर्म्स ऑफ प्रोबेबिलिटी ओके So what we get to know from correlation is that the degree of strength between two variables, मतलब दो variables किस हद तक एक साथ move कर रहे हैं degree हमें correlation से पता चलती है और covariance से हमें सिर्फ एक association पता चलता है कि whether they are moving together or not. Okay. सो द कोरिलेशन का जो फॉर्मूला होता है वी ऑलरेडी नो कोरिलेशन हम लोग इससे डिफाइन करते हैं कोरिलेशन ऑफ टू एसेट्स ए एंड बी इज इक्वल्स टू कोवेरियंस ऑफ एसेट ए एसेट बी डिवाइडेड बाय स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एसेट ए एंड स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एसेट बी राइट सो दिस इज हाउ वी फाइंड द कोरिलेशन बिटवीन two assets A and B and with the help of suppose if we are given the correlation between two assets and standard deviation of two assets then if we are told to find covariance of A and B then it will be like correlation between two assets into standard deviation of A into standard deviation of B right So this is the correlation. Now, covariance of returns using joint probability function. Okay, so here what we have to do is we have to find the covariance. Covariance find karna hai using joint probability function se. ठीक है, joint probability function मतलब हमें वही matrix के form में दिया रहेगा सब कुछ. ठीक है, suppose we have economy in three states ठीक है economy है या तो boom होगी या तो normal रहेगी या फिर slow रहेगी ठीक है और suppose there are two assets दो assets हैं A and B तो हम A का column में लेंगे और B का row में लेंगे ठीक है now जब इकोनॉमी बूम पर है तो रिटर्न ऑन एसेट ए कितना है 20% और रिटर्न ऑन एसेट बी कितना है 30% ठीक है दिस इज व्हेन इकोनॉमी इज ऑन बूम जब इकोनॉमी नॉर्मल है तब रिटर्न ऑन एसेट ए 12% है और रिटर्न ऑन एसेट बी 10% है ओके व्हेन इकोनॉमी इज एट स्लो स्टेट बहुत स्लो स्टेज पे चल रहा है तब रिटर्न ऑन एसेट ए सिर्फ 5% है एंड रिटर्न ऑन एसेट बी तो एकदम जीरो ही हो गया है ठीक है नाउ सपोज अब प्रोबेबिलिटी है कि बूम इकोनॉमी बूम पे हो उसका चांसेस कितना है 30% इकोनॉमी नॉर्मल पे हो उसका चांसेस है 50% और इकोनॉमी स्लो होगी उसका चांसेस है 20% ठीक है नाउ
एसेट ए का 20% और एसेट बी का 30% की प्रोबेबिलिटी क्या है, जब इकोनॉमी की प्रोबेबिलिटी 30% दैट इज 0.30। ठीक है, अब रिटर्न ऑन एसेट ए 12% कब है, जब इकोनॉमी नॉर्मल पे, और रिटर्न ऑन एसेट बी 30% कब है, जब इकोनॉमी बूम पर है। ठीक है, सो वी डोंट हैव एनी प्रोबेबिलिटी लाइक दिस। अब एसेट ए का रिटर्न 12% एंड एसेट बी का रिटर्न 10% कब होगा, जब इकोनॉमी नॉर्मल पर होगी, और उसका प्रोबेबिलिटी कितना है, 0.5। सिमिलरली एसेट ए का रिटर्न 5% है और एसेट बी का रिटर्न है, उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है, 0.2, 20%। राइट, नाउ वी हैव टू फाइंड द कोवेरियंस। सो द फॉर्मूला टू फाइंड कोवेरियंस इन दिस पर्टिकुलर The formula to find covariance using the joint probability function is probability into return on asset A minus mean return on asset A into summation, तीनों स्टेट का निकालेंगे, जब इकोनॉमी का स्टेट बूम, नॉर्मल एंड स्लो रहेगा, तो इट विल बी अ समेशन ऑफ ऑल द थ्री स्टेट्स, रिटर्न ऑन एसेट बी माइनस मीन रिटर्न ऑफ एसेट बी। ठीक है, सो दिस इज द कोवेरियंस। राइट, नाउ हियर एन माइनस वन डिवाइड नहीं हो रहा है क्योंकि इधर प्रोबेबिलिटी दी हुई है। राइट, यहाँ पर प्रोबेबिलिटी दी हुई है, इसलिए हमें एन माइनस वन नहीं लेना है, हम लोग क्या ले रहे हैं, प्रोबेबिलिटी ले रहे हैं। सो दैट्स व्हाई वी टुक दिस केस सेपरेटली, जहाँ पर जॉइंट प्रोबेबिलिटी फंक्शन को देखकर कोवेरियंस निकालना था, जो हमने पहले देखा था वो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस को लेकर था। राइट, सो अब मीन ऑफ रिटर्न्स ऑफ एसेट ए निकालेंगे हम लोग, दैट इज 0.2 प्लस 0.12 प्लस 0.02 डिवाइडेड बाय 0.02। सो फर्स्ट वी हैव टू फाइंड द रिटर्न ऑन एसेट ए। ठीक है, दैट इज एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑन एसेट ए। अब एक्सपेक्टेड रिटर्न कैसे निकलता है, प्रोबेबिलिटी इनटू ऑब्जर्वेशन, दैट पर्टिकुलर ऑब्जर्वेशन। ठीक है, नाउ इसका प्रोबेबिलिटी क्या है, 0.3, इसका प्रोबेबिलिटी क्या है, 0.5, इसका प्रोबेबिलिटी क्या है, 0.2, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे प्लस, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे प्लस, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, सो आर एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑन एसेट ए विल बी 0.13, एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑन एसेट ए। Similarly, for asset B, probability for 30% is 0.3, 10% is 0.5 and 0% is 0.2. We will multiply this by this into this plus this into this plus this into this. So, asset B ka expected, return jo aayega, that will be 0.14. ठीक है, अब हमारे पास एक्सपेक्टेड रिटर्न आ चुका है, वी हैव द ऑब्जर्वेशंस एंड प्रोबेबिलिटी भी हमारे पास है। ठीक है, तो लेट्स डू इट। इन फर्स्ट केस, जब इकोनॉमी बूम पर है, द प्रोबेबिलिटी कितनी है, 0.3 इनटू आर ए कितना है, 0.2, रिटर्न ऑन एसेट ए 0.2 माइनस एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑन एसेट ए इज 0.13 इंटू रिटर्न ऑन एसेट बी इज 0.3 माइनस एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑन एसेट बी इज 0.14। राइट, सिमिलरली फिर प्लस होगा, नाउ
when the economy is at normal state. Normal state पर है तो probability क्या है 0.5, right? Return on asset is 0.12 minus expected return is 0.13. Return on asset B 0.1 minus expected return is 0.14. Plus, now when this economy is at slow state, 0.2 is the probability, right? And the return on asset 1 is 0.05 minus 0.13 into 0.0 minus 0.14. ठीक है, then calculate your answer would be 0.05784. That is 0.05784. That is the covariance of returns between asset A and asset B. It is a positive covariance. It means both the assets are moving in the same direction. जब asset A का return बढ़ेगा तब B का भी बढ़ेगा, और जब asset A का return कम होगा तब B का भी कम होगा.